हेलो फ्रेंड, आज दिखाने वाले हैं आप लोगों को टेपर कटिंग। टेपर कटिंग जो कि बहुत मजबूत रहता है। रही और एक बात जो कि टेपर कटिंग से आप लोग देख सकते हैं किस तरीके से उसका लुक आएगा, जो कि हमारा जो कटिंग होने वाला है किस तरीके से फिनिशिंग आने वाला है। अगर इस तरीके से कटिंग करके लगाएंगे तो हमारा कैंची ज़्यादा मजबूत होगा। देख रहे हैं जो कि वेल्डिंग होने के बाद किस तरीके से हमारा फिनिशिंग